पेड़ जब अपने पत्ते झाड़ता है तो वो रोता नहीं है, क्योंकि उसे पता है कि पतझड़ के बिना नए पत्तों का आना नामुमकिन है। अगर तुम्हारी जिंदगी में भी अभी सब कुछ बिखर रहा है, चीजें हाथ से छूट रही हैं, तो घबराओ मत। कुदरत तुम्हें नए सिरे से सजाने की तैयारी कर रही है। बस थोड़ा सब्र रखो, तुम्हारा वसंत भी आएगा। पेड़ जब अपने पत्ते झाड़ता है तो वो रोता नहीं है, क्योंकि उसे पता है कि पतझड़ के बिना नए पत्तों का आना नामुमकिन है। अगर तुम्हारी जिंदगी में भी अभी सब कुछ बिखर रहा है, चीजें हाथ से छूट रही हैं, तो घबराओ मत। कुदरत तुम्हें नए सिरे से सजाने की तैयारी कर रही है। बस थोड़ा सब्र रखो, तुम्हारा वसंत भी आएगा।